الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام کہ فجر کی نماز میں جو لوگ آتے ہیں اگلی صفوں میں آ کر کے سنتیں پڑھا کریں بہت سے لوگ پیچھے سنت پڑھتے رہتے ہیں اب ایک آدمی پیچھے نیت باندھ لیا تو اس کا دیکھا دیکھی باقی لوگ بھی پیچھے نیت باندھ لیتے ہیں جس سے باہر سے آنے والوں کو دقت ہوتی ہے سامنے بہت جگہ خالی رہتی ہے لیکن وہ انٹر کیسے ہوگا فل ٹرافک ہے پورا جام کر رکھا ہے کہیں سے بھی گزرنا ممکن نہیں ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے اگلی صفوں میں آنا چاہیے ہمارے سامنے اگر جگہ ہے تو فوراً اس کو پر کر لینا ہے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے کوئی دقت نہ ہو اسی طرح جانے والے جو حضرات ہیں وہ بھی نمازیوں کا خیال کرتے ہوئے جائیں نمازیوں کے سامنے سے جائیں گے بہت بڑا گناہ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ نمازی کے سامنے سے گزرنا وہ کتنا بڑا گناہ ہے اگر آدمی کو معلوم ہو جائے تو وہ 40 برس تک بھی کھڑا رہے گا لیکن نمازی کے سامنے سے نہیں جائے گا اتنا بڑا وہ جرم ہے بہرحال حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ کل شروع ہوا تھا حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ اللہ پاک بیان کرتے ہوئے یہاں سے شروع کرتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ابا جان سے اپنا ایک خواب بیان کیا حضرت یوسف علیہ السلام ابھی بچے ہیں شاندار انہوں نے خواب دیکھا تھا تو انہوں نے سوچا کہ میں یہ اپنا خواب اپنے ابا جان کے سامنے بیان کروں گا چنانچہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے ابا جان بڑے ہی محبت بھری آواز میں اور الفاظ بھی ایسے لے کر کے آئے یا ابتی یہ عربی کے اندر بڑا ہی پیار اور محبت والا لفظ ہے جب بیٹا اپنے باپ کو پکارتا ہے اور یا ابتی کہتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ بیٹا بڑے ہی پیار کے ساتھ اپنے ابا کو بلا رہا ہے اے میرے ابا جان میں نے رات خواب میں دیکھا ہے کہ 11 ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں کتنے ستارے 11 ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں اور چاند سورج کو بھی میں نے دیکھا کہ وہ دونوں میرے سامنے سجدہ کر رہے ہیں یہ میرا رات کا خواب ہے ہم لوگ کیا دیکھتے ہیں خواب میں ہنکیاں کھولے تو پیسے چھ ہنکیاں بند کرے تو پیسے چھ جیسے ہی ہم لوگ بستر پہ جاتے ہیں خواب میں خالی بلڈنگاں دستے رہتی پوری مدن پلی میری ہو جانا ہے جتنے بھی ہیرے جواہرات سونے چاندی اس نے بازار میں چلتے پھرتے دیکھا ہوگا دکانوں میں ادھر ادھر وہ سب اس کے کمپے میں آ جائے
ये सब ख्वाब में आदमी देखता है, या किसी को मारने की प्लानिंग ख्वाब में देखता है कि किसी को मारना किस तरह है, उसकी दुकान खूब चल रही है तो उसके दुकान के सामने क्या करना चाहिए जिससे उसकी दुकान ठप हो जाए, ये आदमी ख्वाब में देखता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अर्रुया सलास, ख्वाब तीन तरह का होता है। ख्वाब के कितने किस्में हैं? तीन किस्में हैं। फर्रुयल हसनतु बुशरा मिनल्लाह, अच्छा जो ख्वाब होता है शरई एतबार से भी वो अच्छा हो और जाहिरी एतबार से भी वो ख्वाब अच्छा हो तो समझ लो कि वो ख्वाब अल्लाह की तरफ से है। और वो ख्वाब चाहे नमाजी देखे, बेनमाजी देखे, मुसलमान देखे या काफिर भी देखे, अगर ख्वाब अच्छा है, बिल्कुल दुरुस्त ख्वाब है, तो समझ लो कि वो ख्वाब अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उस बंदे को खुशखबरी है, बशारत है, या फिर उसकी इस्लाह के लिए तंबीह की तौर पर अल्लाह पाक ने ख्वाब दिखाया है। मिसाल के तौर पर आदमी ने रात में ख्वाब में देखा कि वो उम्रा करने जा रहा है, तो ये क्या बशारत है कि तुमको नेकी की तौफीक मिलेगी या सीधे रास्ते में तुम चलने वाले बनोगे। या आदमी ने रात में ख्वाब में देखा कि वो मर रहा है, कब्रिस्तान में वो दफन हो रहा है, मतलब क्या तेरी मौत करीब है, मौत की फिक्र कर, बहुत गुनाहों में तू पड़ा हुआ है, अपनी आखिरत की फिक्र कर, कब्र के अंदर तू अकेला जाएगा, इस तरह के माने उसमें निकल करके आएंगे। तो अच्छा जो ख्वाब होता है वो ख्वाब अल्लाह की तरफ से बशारत है बंदे के लिए, या फिर उसको तंबीह के तौर पर वो ख्वाब दिखाया गया है। पहली किस्म ये है, वर्रुया तहजीनुम मिनश्शैतान, और दूसरे किस्म का ख्वाब कौन सा है? शैतान की तरफ से गमजदा करने वाला ख्वाब है। शैतान वो आदमी को परेशान करने के लिए ख्वाब में कोई चीज दिखा देता है, सुबह की नमाज ये पढ़ ना पाए, ख्वाब में उसको गड़बड़ करवा देता है जिससे सुबह में नहाना उसके लिए जरूरी हो जाता है। ये सब किसकी तरफ से है? शैतान की तरफ से है। वर्रुया मिम्मा युहद्दिसु बिहिल इंसानु नफ्सहु, तीसरे किस्म का ख्वाब वो है जिसमें इंसान अपने आप को ख्वाब में देखता है और बातें करता है, यानी दिन भर में उसके जितने काम हुए हैं, चलते फिरते उठते बैठते जिन चीजों को उसने देखा है, जो ख्यालात उसने दिमाग में जमाए हुए हैं, उसका प्रिंट निकल करके ख्वाब में आता है, उसका अक्स है। दिन भर में आदमी ने देखा कि वो कारोबार कर रहा है, कपड़े बेच रहा है, टमाटर बेच रहा है, अब ख्वाब में भी वो क्या कर रहा है, टमाटर 5 रुपए किलो। तो दिन भर के जो मामलात हैं या दिमाग के अंदर जो टेंशन वगैरह है, जो ख्यालात हैं, वही ख्वाब में नजर आता है। तो ये तीन किस्म के ख्वाब हो गए, एक अच्छा ख्वाब हो वो अल्लाह की तरफ से है, दूसरा शैतान की तरफ से ख्वाब आता है, और तीसरा इंसान के ख्यालात वगैरह हैं। ये तीन ख्वाब, तीन तरह के ख्वाब इंसान देखता है। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, फइन रआ अहदुकुम मा तुअजिबुहु फलयकुस्स इन शाअ, अगर किसी आदमी ने
बेहतरीन ख्वाब देखा है, अगर किसी आदमी ने बेहतरीन ख्वाब देखा है तो अगर उसका दिल चाहे तो बयान कर दे, लोगों के सामने बता दे कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने एक दिन ख्वाब देखा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि फजर की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। एक आदमी खजूर का वो तोशा लेकर के आया तो आपने खजूर तकसीम फरमाया सहाबा के दरमियान में। तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने क्या देखा कि मुझे भी एक खजूर मिल गया। तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह एक और खजूर दे दीजिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर डबल नहीं दिया, सिंगल ही दिया, बस इतना ख्वाब देखा। अब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु बेदार हुए, सुबह हुई, तहज्जुद वगैरह पढ़ लिए, फिर फजर की नमाज की तैयारी की, मस्जिद में आए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु नमाज पढ़ा रहे हैं, नमाज से फरागत हो गई। नमाज के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु बैठ गए, उनके साथ में कुछ और सहाबा भी बैठ गए। एक आदमी आया खजूर का तोशा लेकर के और हजरत उमर के हाथ में दे दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु वो खजूर तकसीम कर रहे हैं। अब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु परेशान, अरे भाई रात में जो मैंने ख्वाब देखा पूरा डिटो यहाँ नजर आ रहा है, सिर्फ आदमी का फर्क है, हजरत उमर की जगह मैंने हुजूर को देखा था, यहाँ हजरत उमर खजूर तकसीम कर रहे हैं। तकसीम करते करते हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को भी एक खजूर दे दिया। तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने सोचा, मैंने ख्वाब में डबल खजूर मांगा था, रियल मांग के देखता हूँ क्या होता है, ख्वाब में तो हुजूर ने नहीं दिया था, अभी रियली मांग करके देखता हूँ। तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने हजरत उमर से पूछा, अय उमर, अय अमीरुल मोमिनीन, एक और एक्स्ट्रा खजूर दे दीजिए। तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मेरे आका ने तुझे नहीं दिया तो मैं कैसे तुमको दे दूंगा। ख्वाब में जब तुझे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा खजूर नहीं दिया तो मैं कैसे तुमको डबल खजूर दे दूंगा। तो मतलब क्या, हजरत उमर को इनके ख्वाब का पता लग गया। जब इंसान का दिल बिल्कुल पाक साफ हो जाता है ना, जिक्र करके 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 बिल्कुल आईना हो जाता है, आईने में आप जाके खड़े होंगे आपकी शक्ल उसमें नजर आती है। तो जो अल्लाह वाले होते हैं जिक्र करते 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 गुनाहों से बचते बचते उनका दिल बिल्कुल आईने की तरह हो जाता है, जिसकी वजह से सामने वालों के हालात का इल्म अल्लाह ताला दे देता है, अक्सर देता है, हमेशा नहीं। जब अल्लाह चाहता है तब बंदों के सामने इस तरह खोल करके रख देता है, अल्लाह वालों के सामने इस तरह खोल करके रख देता है। सूरह यूसुफ के अंदर ही आगे ये बात भी आ रही है। बहरहाल अगर कोई अच्छा ख्वाब देखे तो बयान कर दे, अगर उसका दिल चाहता है तो बयान कर दे। जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना ख्वाब अपने अब्बा जान के सामने बयान कर दिया, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया, या बुनई, ऐ मेरे बेटे, जितनी मोहब्बत के साथ यूसुफ ने बाप को पुकारा था उतनी ही शफकत के साथ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ऐ मेरे बेटे, ला तक्सुस रुयाका अला इख्वतिक, तुमने जो ये ख्वाब देखा है ये ख्वाब अपने भाइयों के सामने बयान मत करना। ये ख्वाब तुम्हारे जो भाई हैं, 11 भाई थे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, 11 भाई थे, एक भाई छोटा सा था बिन्यामीन, वो बिल्कुल हकीकी भाई था,
दोनों की माँ एक थी, और बाकी 10 भाई थे वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बीवी के बच्चे थे, तो अल्लाती भाई हुए। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, देखो अपना ख्वाब भाइयों के सामने बयान मत करना, क्योंकि अगर इन 10 भाइयों को तुम्हारे ख्वाब का पता चल जाएगा तो तुम्हारे खिलाफ कोई प्लानिंग करेंगे, क्योंकि तुम्हारा मकाम बहुत बुलंद इसमें दिखाया गया है। इस ख्वाब का जो मतलब है, इस ख्वाब की जो ताबीर है वो मुझे समझ में आ रही है। अगर इस ख्वाब का इल्म तुम्हारे भाइयों को हो गया तो तुम्हारे भाई तुम्हारे खिलाफ कोई साजिश करेंगे कि हमारा भाई, छोटा भाई, वो भी इतना बड़ा कैसे हो गया, हसद करेंगे, जलेंगे। इसलिए अपना ख्वाब तुम अपने भाइयों के सामने बयान मत करना। यहां से उलमाए किराम ने मसला बयान किया है कि अपना ख्वाब अगर अच्छा देखा है तो किसी के सामने बयान करना हो तो सामने वाले को देख ले के ये अच्छा है या हमारा मुखालिफ है। पहली बात तो यह है कि अच्छा ख्वाब आदमी देखे तो किसी नेक आलिम से ही उसका माना मतलब मालूम करे, किसी और से ना मालूम करे। अगर नहीं है, मालूम करने का वक्त नहीं है या इरादा नहीं है, लेकिन किसी के सामने बयान करना चाहता है, तो ऐसे ऐसे दोस्त से बयान करे वो ख्वाब, जो दोस्त आपके साथ मुखलिस हो, उसका दिल पाक हो, वो अच्छा आदमी हो, ऐसे आदमी के सामने आप ख्वाब बयान करें, वरना बयान ना करें। और बिन्यामीन जो थे वो छोटे थे, उनसे भी बताने मना कर दिया। क्यों? वो छोटा बच्चा है, छोटे बच्चे के मुंह में कोई बात टिकती नहीं है। बाप घर में बैठा हुआ है, बाहर जमात के साथी आए, बुला रहे हैं, बादशाह भाई 5 मिनट आ जाओ, जमात आई हुई है। तो बाप क्या करता है, छोटे बच्चे को भेज देता है, जाको बोल बा, मैं कोम्पे में नहीं हूं, घर को जाको बोल। अब वो बच्चा जाता है बाहर, जाके क्या जवाब देता है, अब्बा बोले ही उन्हों घर में नहीं कदे, अब्बा बोले ही उन्हों घर में नहीं कदे, ऐसा जवाब देता है। उसके मुंह में वो बात टिकती नहीं है। बहरहाल तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ये जो तुम्हारा छोटा भाई भाई है बिन्यामीन, इसके सामने भी अपना ख्वाब बयान मत करो, क्योंकि वो तो तुम्हारे खिलाफ कोई प्लान तो नहीं बना सकता, लेकिन छोटा भाई है, वो खेल कूद में बाकी 10 भाइयों में तुम्हारा ख्वाब बयान कर देगा, फिर तुम्हें नुकसान होगा। तो यहां से हमें ये समझ में एक और बात आई, वो क्या, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम को बता रहे हैं क्या, कि तुम्हारे भाई तुम्हारे खिलाफ प्लान बनाएंगे। भाइयों की बुराई बयान हो रही ना यहां, तो यहां से एक मसला ये समझ में आता है कि अगर किसी आदमी को किसी आदमी से नुकसान होने का इम्कान हो तो उस आदमी को बचाने के लिए किसी आदमी की बुराई करना जायज है। आपको कोई आदमी मारने आने वाला है, कल प्लान बनाया हुआ है और मुझे मालूम हो गया, मैं आकर आपके कान में फूंक दूंगा कि तुम ना, मारने के वास्ते 3 आदमी कल आने वाले हैं, तो ये क्या होगा, ये गीबत नहीं होगी, ये तो खैर खाही है, इसमें डबल सवाब मिलेगा, गुना नहीं होगा, ये गीबत नहीं है। समझ में आ गई बात? तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम अपने भाइयों के सामने अपने ख्वाब को बयान मत करो, क्योंकि वो तुम्हारे खिलाफ प्लान बनाएंगे। और साथ में ये भी कह दिया, इन शैतान लिल इंसान अदुवुम मुबीन, ये मत समझो कि तुम्हारे भाई बजाते खुद बुरे हैं, नहीं, ये मत समझना कि तुम्हारे भाई के अंदर खुद खबासत है,
खुद उनके अंदर बुराई है, नहीं, इन्न शैतान, शैतान ये काम तुम्हारे भाइयों से करवाएगा। समझ आई बात? शैतान तुम्हारे भाइयों से ये काम करवाएगा, क्योंकि शैतान वो पैदा ही हुआ है शर फैलाने के लिए। उसका काम ही है दूसरों को परेशान करना, तंग करना, गुमराह करना। तो यहां से एक बात हमें एक और समझ में ये आई है कि आदमी फी नफ्सी ही बुरा नहीं होता है, वो किसी के बहकावे में आकर आदमी बुरा होता है। क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है, हर इंसान पैदा होता है तो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, पूरा का पूरा वो 100% प्योर मुसलमान होकर के वो पैदा होता है। वो तो माहौल और शैतान वगैरह मिल करके इंसान को गुनहगार बना देते हैं, फासिक और फाजिर बना देते हैं, वरना कोई इंसान फी नफ्सी ही बुरा नहीं है, वो तो इधर उधर से बुराई उसके अंदर आ जाती है। तो यहां से हमें एक बात ये भी समझ में आई है कि किसी आदमी को बुरा कहने से पहले जरा एक सेकंड ये भी सोच लो कि ये किसी के बहकावे में आकर बुरा हो गया, शैतान ने इसको बहका दिया है, किसी ने नहीं बहकाया, इसके नफ्स ने इसको बहकाया है। ये अगर इसका नफ्स ठीक हो जाएगा तो ये ठीक हो जाएगा, याद रहेगी ये बात, बहुत कीमती बात है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया है, अच्छा ख्वाब अगर कोई देखे वो बयान करना चाहे किसी के सामने तो बयान करे, जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने अपना ख्वाब बयान किया। अगर कोई आदमी ऐसा ख्वाब देखे जिसे वो नापसंद करता है, ख्वाब में बिल्कुल डरावनी चीज को उसने देख लिया, अब क्या करना है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है, अगर कोई आदमी बुरा ख्वाब देखे तो क्या करे, सबसे पहले उठ करके बाएं तरफ को 3 मर्तबा थूक दे, औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ करके बाएं तरफ लेफ्ट साइड को 3 मर्तबा थूक दे। उसके बाद क्या करना है, जिस करवट पे वो सोया हुआ था वो करवट बदल करके दूसरी तरफ को सो जाए, राइट साइड सोया हुआ था लेफ्ट साइड सो जाए, लेफ्ट साइड सोया हुआ था राइट साइड सो जाए, या बिस्तर को चेंज कर ले। तो सबसे पहला काम ये करना है, बाएं तरफ को औज़ु बिल्लाह पढ़ करके बाएं तरफ को 3 मर्तबा थूक देना और करवट को चेंज करना। उसके बाद क्या करना है, वो उठ करके बैठ जाए, उठ करके बैठ जाए, वल युसल्ली और नमाज पढ़े, उठ करके बैठ जाए और नमाज पढ़े। और खास बात जो याद रखने की है वो क्या, फला युहद्दिस बिही, इस ख्वाब को किसी और के सामने बयान ना करे, इस ख्वाब को किसी के सामने बयान ना करे। तो 5 बातें हो गई, 5 बातें हो गई। सबसे पहला काम क्या करना है, बुरा ख्वाब देखेंगे तो बाएं तरफ को औज़ु बिल्लाह पढ़ करके बाएं तरफ को 3 मर्तबा थूक देना। दूसरा काम क्या करना है, करवट चेंज करके सो जाना। तीसरा काम क्या करना है, उठ करके बैठ जाना है, उठ करके बैठ जाओ। फिर चौथा काम क्या करना है, नमाज पढ़ना है, 2 रकात नमाज पढ़ लिए। उसके बाद सबसे आखिरी काम क्या है, 5वां, फला युहद्दिस बिही, उस ख्वाब को किसी और के सामने बयान न करे, बुरा ख्वाब किसी के सामने बयान नहीं करना। लेकिन हम लोग क्या करती हैं, रात में अगर डरावना ख्वाब देख ले, उठ को पूरे घर में वो भूकंप आ जाता है, घरों के अंदर जलजला आ जाता है, इस तरह आदमी चीख मारता है और बेगम को, औरत को, इनको उनको डरा देता है, खुद डर गया है, अब दूसरा अंग उठा, उठो उठो उठो, उनको उठा करके, उनको ख्वाब सुना करके उनको डराने लगता है। ऐसा काम नहीं करना, दूसरों के सामने ख्वाब को बयान ही नहीं करना, बल्कि ये काम करने के हैं, औज़ु बिल्लाह पढ़ो, बाएं तरफ 3 मर्तबा थूक दो, फिर करवट चेंज करके सो जाओ, फिर खड़े हो जाओ, फिर नमाज पढ़ लो, फिर उसके बाद क्या करो, ये ख्वाब किसी के सामने बयान मत करो।
किसी के सामने ख्वाब बयान क्यों नहीं करना है? अगर मिसाल के तौर पर मैंने या आपने ख्वाब में देखा है कि ख्वाब में आदमी को फांसी पर लटकाया गया, अब उसने क्या किया, सुबह होने के बाद अपने दोस्त को या किसी को बता दिया कि मैं रात में ख्वाब में देखा हूं बा मंजे लटका डाले ही फांसी के फंदे पे मुझे लटका दिया गया है। अगर सुनने वाला ये कह दे हकीकत में तुमको शायद फांसी पर लटका दिया जाएगा, ख्वाब का मतलब अगर सामने वाला बयान कर दे कि हकीकत में तुमको शायद इस तरह फांसी पर लटकाया जाएगा, तो क्या होगा? उलमा इकराम ने लिखा है ख्वाब की ताबीर जिस तरह बयान की जाएगी उसी तरह वो हो करके रहेगा, 99% ऐसे होता है। इसलिए कोई बुरा ख्वाब देखे तो हरगिज किसी के सामने बयान मत करे। बयान करना है तो अच्छा ख्वाब बयान करना है, और अच्छा ख्वाब भी किसके सामने बयान करना है? दोस्त के सामने, मुखलिस दोस्त या किसी नेक आलिम के सामने बयान करना है। बुरा ख्वाब किसी के सामने बयान नहीं करना है। हाँ, अगर ज्यादा ही बुरा है, डर लग रहा है, डर को दूर करना हो, तसल्ली हासिल करना हो, तो किसी नेक आदमी के सामने वो ख्वाब बयान करके उसका सही मतलब मालूम किया जा सकता है। वरना हमा शुमा के सामने आप ख्वाब बयान करने लगेंगे और वो ख्वाब का मतलब बयान करने लग जाएगा, उसके मुंह में जो आएगा वो ख्वाब का मतलब बयान करेगा, तो फिर हमें उसका नुकसान भुगतना पड़ेगा। अल्लाह पाक हम सबको अभी जो बातें हमने सुनी हैं उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।